Hi everyone, this is Dr. Siddhartha Vai here again. Today we are going to talk about cough and sugar connection. मैंने अपने बहुत पेशेंट्स में ये चीज नोटिस करी है. लोगों को बहुत स्वीट टूथ होता है, वो बहुत शुगर क्रेविंग करते हैं और वो ये नहीं समझते हैं कि कहते हैं इससे क्या दिक्कत हो सकती है हमें. तो बेसिकली खांसी के समय अगर आप मिठाई और कोई हाई शुगर बेकरी प्रोडक्ट्स वगैरह कंज्यूम करते हैं तो आपका इन्फ्लेमेशन और लंग्स के अंदर बढ़ जाता है. आपको कफ और इरिटेशन और ज्यादा बढ़ेगी. ऐसा नहीं होगा कि आपकी वो कदर स्वीट ये खाने से वो चीज स्मूदन आउट हो जाएगी, आपका कफ रिड्यूस हो जाएगा. ऐसा नहीं है. आपका बलगम बढ़ जाएगा, आपका म्यूकस प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, विच विल मेक फर्दर मोर वर्स द कफ. तो इसलिए ध्यान रखें, खांसी के समय बिल्कुल भी कहते हैं मिठाई मत खाएं. अपने शुगर क्रेविंग्स को कंट्रोल में रखें. उसकी जगह आप सूप्स यूज कर सकते हैं, हर्बल टीज यूज कर सकते हैं विदाउट शुगर, एंड कीप योर सेल्फ सेफ. सो अवॉइड शुगर क्रेविंग्स ड्यूरिंग कफ and help yourself live better, live healthy, and do follow some more for such healthy tips. Take care and have a great day. Goodbye. Thank you.